हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं एग्जाम पॉइंटर्स। फ्रेंड्स, बात करने वाले इस वीडियो में राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड कनिष्ठ सहायक भर्ती जो हुई थी एलडीसी भर्ती। देखिए, बहुत बेसब्री से छात्रों को इंतजार था एलडीसी रिजल्ट का, लेकिन बहुत टाइम बाद एलडीसी का रिजल्ट जो है वो जारी किया गया था। ठीक है, लेकिन यहाँ पर आपके सामने एक न्यूज़ दिखाने वाला हूँ ऑफिशियली, इसमें आपकी जो एलडीसी की भर्ती है वो लटकी हुई नज़र आ रही है। ठीक है, यहाँ पर काफ़ी टाइम तक ये भर्ती लटक चुकी है। यहाँ पर पूरा आपके सामने अपडेट देने वाला हूँ। देखिए, जो एलडीसी जब एग्ज़ाम हुआ था, रिजल्ट यहाँ पर घोषित होने के लिए बोर्ड ने ये साफ साफ बोला था कि एग्ज़ाम होने के तुरंत 1 महीने के अंदर एलडीसी का रिजल्ट जो है घोषित कर दिया जाएगा। लेकिन 1 महीने क्या, वहाँ 4, 5, 6 महीने के बाद एलडीसी का रिजल्ट घोषित हुआ, वो भी छात्रों द्वारा धरना देने के बाद। ठीक है, धरना प्रदर्शन के बाद एलडीसी का रिजल्ट था वो घोषित हुआ था। लेकिन यहाँ पर मुझे लगता है कि एलडीसी रिजल्ट को और इसकी जो काम है आगे की टाइपिंग टेस्ट है उसको लेकर यहाँ पर छात्रों द्वारा धरना प्रदर्शन ना हो जाए। मुझे लगता है कि ऐसा होने के बाद ही कहीं फिर से जो है इसका टाइपिंग टेस्ट ये भर्ती कंप्लीट हो पाएगी। लेकिन यहाँ पर आपके सामने एक प्रूफ दिखाने वाला हूँ पूरा ऑफिशियली, जिसमें आपको खुद लगेगा और खुद आप इस चीज़ को बोलेंगे कि जो एलडीसी की भर्ती है वो आपके सामने लटकती हुई नज़र आ रही है। ठीक है, क्योंकि बोर्ड की ये लापरवाही है। बोर्ड ने अभी भी कोई इसके बारे में फैसला ही नहीं लिया। टाइपिंग टेस्ट का कोई भी अता पता नहीं, टाइपिंग टेस्ट का कोई भी फिक्स नहीं किया गया है। ठीक है, तो एग्जाम पॉइंटर्स चैनल को अभी तक आपने फ्रेंड्स सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो के नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, साथ ही एक बेल आइकन आएगा, उसको जरूर प्रेस करें जिससे हमारी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। मैं RSMSSB की सभी अपडेट्स वीडियो के माध्यम से देता रहता हूँ। तो चलते हैं फ्रेंड्स उस नोटिफिकेशन की तरफ। तो फ्रेंड्स, आप ये देख पा रहे हैं बिल्कुल लेटेस्ट अपडेट है आज की पेपर की, दैनिक भास्कर की न्यूज है। एलडीसी भर्ती में दूसरे चरण की टंकण और दक्षता परीक्षा में के मानक तय नहीं। यहाँ पर जो दक्षता परीक्षा की जो टाइपिंग टेस्ट है उसका कोई भी मानक तय नहीं हुआ है अभी तक। ये किस तरह से इसे जो है करवाई जाएगी। पहले चरण में उत्तीर्ण 36,000 अभ्यर्थियों की दूसरे चरण की परीक्षा चुनाव बाद होने की संभावना। ठीक है, जो पहला चरण हुआ था, जो इसका एग्जाम हुआ था, उसमें 36,000 अभ्यर्थियों को जो है क्वालिफाई किया गया था इसके आपकी टाइपिंग टेस्ट के लिए। लेकिन यहाँ पर जो है जो आपका दूसरा चरण है उसका कोई भी यहाँ पर जो है बोर्ड ने इस चीज़ को भी कोई भी क्लियर नहीं किया है। हो सकता है इसमें टाइम लगे आपका। ठीक है, तो यहाँ पर आपकी क्या राय है वो मैं चाहूँगा कि आप इसमें कमेंट्स में ज़रूर बताएं, वीडियो के नीचे कमेंट्स बॉक्स में, कि आपकी इस चीज़ पर क्या राय है बोर्ड के लिए, आप एक बार ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स। यहाँ पर जो पेपर में दिया है वो मैं आपको बता देता हूँ। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के ने लिपिक ग्रेड द्वितीय कनिष्ठ सहायक संयुक्त सीधी भर्ती 2018 का परिणाम जारी कर दिया है। लेकिन अब इस भर्ती के दूसरे चरण की परीक्षा को लेकर उलझन में है। दूसरे चरण में होने वाली दक्षता और टंकण परीक्षा के लिए मानक तय नहीं। इसके लिए आरपीएससी और कार्मिक विभाग से मार्गदर्शन मांगा गया है। ऐसे में लग रहा है कि दूसरे चरण की परीक्षा को लेकर पहले चरण में पास हुए अभ्यर्थियों को इंतजार करना होगा। दूसरे चरण की परीक्षा लोकसभा चुनाव के बाद का आसार है। पिछले दिनों बोर्ड ने इस परीक्षा का परिणाम जारी करते हुए पदों की संख्या के अनुसार कैटेगरी वाइज 3 गुना अभ्यर्थियों को जो है दूसरे चरण के लिए यानी दूसरी परीक्षा के लिए 36,000 से अधिक उम्मीदवारों को जो है क्वालिफाई किया था। अभी इन परीक्षाओं के दूसरे चरण की टंकण एवं दक्षता परीक्षा का मानक तय नहीं है। मानक तय करने के लिए प्रक्रिया चल रही है। इसके लिए बोर्ड ने आरपीएससी और कार्मिक विभाग को पत्र लिखा। गौरतलब की बोर्ड के पिछले साल अगस्त सितंबर में 12,456 पदों के लिए भर्ती परीक्षा का आयोजन करवाया गया था। भर्ती के लिए 13 लाख से अधिक उम्मीदवारों ने इसमें जो आवेदन किए थे, जिसमें 8.10 लाख अभ्यर्थियों ने परीक्षा में शामिल हुए थे। बोर्ड ने 7 मार्च को एलडीसी परीक्षा का जो परिणाम घोषित किया था। पहले जारी हुए परिणामों को सवालों को लेकर आंसर की बदल गए थे तो कंप्यूटर अपडेट नहीं हो पाए थे। इसके दूर करते हुए चयन बोर्ड ने मंगलवार को भर्ती रिवाइज परिणाम जारी किया। इससे पूर्व में अस्थायी रूप से उत्तीर्ण की 31 अभ्यर्थियों की भर्ती प्रक्रिया से बाहर हो गए। यहाँ पर जो आपके बोर्ड के जो RSMSS बोर्ड के BL जाटावत साहब चेयरमैन अध्यक्ष हैं, उनका यहाँ पर जो है बताया है, उनके द्वारा जो बोला गया है यहाँ पर अपडेट दिया हुआ है। क्या है वो मैं आपको बता देता हूँ।
पहले चरण में उत्तीर्ण अभ्यर्थियों की टंकन और दक्षता परीक्षा के लिए मानक तय करने का कोई भी कवायद चल रही है। मानक तय होने के बाद दूसरे चरण की परीक्षा होगी। आरपीएससी की कार्मिक विभाग से मार्गदर्शन मांगा गया है। कंप्यूटर अपडेशन में कुछ गलती रह गई थी, इस कारण एलडीसी भर्ती परीक्षा का परिणाम रिवाइज रिजल्ट किया गया था। इसको बोर्ड की वेबसाइट पर अपडेट कर दिया गया। तो ये था जो राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के जो अध्यक्ष हैं बीएल जाटावत साहब, उनका ये कहना है। लेकिन यहाँ पर आपका क्या कहना है, आपकी क्या राय है, मैं जानना चाहूंगा, कमेंट में जरूर बताइएगा फ्रेंड्स। क्योंकि बोर्ड की ये पूरी लापरवाही, क्योंकि इतने दिनों बाद रिजल्ट जारी किया फिर भी जो छात्र हैं, ठीक है, यहाँ पर जो वैकेंसी है 12,456 पदों के लिए, ये भी छात्र इंतजार कर रहे हैं। एक तो बेरोजगारी इतनी है कि यहाँ पर जो है छात्र परेशान है, उसके बाद यहाँ पर जो है बोर्ड भी परेशान करने लगा है। तो आपकी क्या राय है, मैं जानना चाहूंगा, कमेंट में जरूर बताइएगा। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।